ଖାताକୁ फ्री रे आसिबो टंका पीएफ खातारू मिलिबो 50,000 टंकार बोनस। जानंतु केमिति करिवे आवेदन। खाताକୁ फ्री रे आसिबो टंका कथाटा आपनकु आश्चर्य लागुथिबो, किंतु जानि रखंतु किछि अजणा कथा। काहेकि ना आपण पाई परिबे 50,000 टंका जदि आपण कोनोसी कंपनी रे नियमित चाकरी करूछंती एवं प्रति मास दरमा पाउछंती, तेबे आपणक पाखरे एक पीएफ अकाउंट निश्चित भाबे थिबो। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ईपीएफओ समस्त सैलरीड कर्मचारी को एही सुविधा प्रदान करिथाय। बोनस पाई अलगा कोनोसी फॉर्म देबाको पड़े नाही। 20 वर्ष परे पीएफ क्लेम करबा समय रे ईपीएफओ स्वयंचालित भाबे मोट राशिर बोनस ऐड करि दिए। वर्तमान पीएफ उपरे 8.25% सुध मिलुछि, जहा कर्मचारी भविष्य पाई एक सुरक्षित और लाभदायक निवेश भाबे देखा जाउछि। कर्मचारी बेसिक सैलरी रु प्रति मास रे 12% पीएफ भाबे कटा जाए, सेतबेले कंपनी मध्य सेतिके राशि कंट्रीब्यूशन करे। एही राशि ईपीएफ, ईपीएस एवं आईडीएलआई तीनिटी भागरे जमा हुए। प्रथमे ईपीएफ अकाउंट रे अति कम रे 20 वर्ष पर्यंत कंट्रीब्यूशन हेबा आवश्यक। द्वितीय जॉब चेंज कले मध्य पुराना पीएफ अकाउंट को कंटिन्यू करबाको पड़िबो। तृतीय चाकरी छाड़िबा परे संपूर्ण पीएफ राशि तुरंत उठाई परिबे नाही। ईपीएफओ सब्सक्राइबर माननकु पीएफ उपरे वार्षिक सुध देबा सहित पेंशन एवं इंश्योरेंस सुविधा मध्य जोगाई दिथाय। किंतु अनेक लोक जानि नथांती जे ईपीएफओ रो एक विशेष बोनस नियम अनुसार पीएफ अकाउंट रु 50,000 टंका पर्यंत अतिरिक्त लाभ मिले पारे। अतिरिक्त बोनस दाबी करबा पई आपनकु एक पृथक फॉर्म पूरण करबाको पड़िबो नाही। जेतेबेले आपण 20 वर्ष परे पीएफ उठाइबाकू क्लेम करिवे, ईपीएफओ आपणकर शेष मौलिक बा बेसिक दरमा एवं कंट्रीब्यूशन उपरे आधार करी सुध एवं बोनस परिमाण को मोट परिमाण रे जोड़िबो। ए राशि आपणको पीएफ बैलेंस परी 7 रु 10 कार्य दिवस मध्य रे जमा होई जाय। ईपीएफओ लॉयल्टी कम लाइफ बेनिफिट अधीन रे एही बोनस देथाय। जो माने बेसिक सैलरी 5,000 टंका सेमानंकु 30,000 टंकार बोनस। 5,000 रु 10,000 मध्य सैलरी थिले 40,000 टंका, 10,000 रु अधिक बेसिक सैलरी थिले 50,000 टंका पर्यंत बोनस मिले। ब्यूरो रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।